मुझे बहुत मुझे इससे वो पट्टी करने आए। भाई इसको तो पीछे से पता आ रहा है। तो इंटरनल डैमेज हुआ है कुछ। लीवर में इन्फेक्शन आया है काफी ढंग से। एक कटोरे में पानी लेकर, एक कटोरे में पानी, इसका मुंह गीला करेंगे ना। ये लेते हैं पैन में यहाँ इसी में जाती है, वो बड़ी इसकी केयर करती है।